गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग। और आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और व्यस्त होंगे। फिलहाल अभी मैं हूँ दौड़ वाले पॉइंट पे, यहाँ लास्ट में ख़त्म करता हूँ। ये इधर ये पॉइंट है, ये पुलिया बनी हुई है और यहाँ थोड़ी सी एक्सरसाइज की मैंने। और अब फिलहाल यहाँ से चलते हैं, लगभग 2.25 किलोमीटर के लगभग हूँ मैं यहाँ पे, 2.75 किलोमीटर के आसपास। तो फिलहाल चलते हैं यहाँ से वापस। मैं आपको रोड दिखाना चाहता हूँ, सीधी रोड है, लगभग 2.5 किलोमीटर से ज़्यादा की। तो चलते हैं फिर। सूरज कितना प्यारा लग रहा है। फिलहाल दोस्तों आ चुका हूँ रूम पर और अभी पीते हैं चाय और फिर उसके बाद कपड़े धोने हैं, सफाई करेंगे, झाड़ू लगाएंगे। ये देखो लौकी कितनी मोटी हो चुकी है, इसको तोड़ेंगे कल। तो दोस्तों फाइनली नहा धोकर रेडी और कपड़े भी धो चुके हैं। और फिलहाल अभी चलते हैं सांकड़ा और वहाँ से दूध लेके आते हैं और सब्जी। तो चलो चलते हैं। ये बना रहे फेंटा। दोस्तों फाइनली दूध लेके आ चुका हूँ। तो दोस्तों सो के उठा हूँ अभी और अभी करते हैं। गाड़ी का ऑयल तो मैंने चेंज कर दिया था काफ़ी दिन पहले, पर फिल्टर की सफाई नहीं की। आज वो नट था वो खुल नहीं रहा था, फिलहाल आज ढीला करवा ला हूँ। तो अभी करते हैं इसके फ़िल्टर की सफाई। तो ये वाला नट था जो ढीला नहीं हो रहा था, अब फिलहाल ढीला हो गया। इसको खोलते हैं और करते हैं इसके फ़िल्टर की सफाई। और निकालते हैं। ये वाले नट भी खुलेंगे अभी। इसमें टोटल 5 नट। तो ये है इसका फिल्टर, ये जाली है और ये आता है इसमें ऐसा फिल्टर जो बिल्कुल ये फिल्टर होता है इसमें। इसको साफ करते हैं फिर लगाते हैं इसको वापस। तो इनको करते हैं अलग, देखते हैं इसमें से निकल रही है धूल। इसको पेट्रोल से साफ करते हैं। पेट्रोल रख रखी थी मैंने काफ़ी दिन से, इसको पेट्रोल से धोते हैं। कचरा निकल रहा है काफ़ी। ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए, हम ये जाली जो फिल्टर के आगे लगी रहती है, फिलहाल इसको इसमें फंसा देते हैं। ये बैठ गई इसके अंदर, मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखो फिलहाल अभी उसकी थोड़ी पेट्रोल उड़ जाए फिर फिल्टर लगाते हैं। तो फिल्टर सूख चुका है, अभी इसको इसमें बैठाते हैं, देखते हैं बैठता है कि नहीं। फिलहाल
इन दोनों जालियों के बीच। तो सबसे पहले अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। ये थोड़ा फैल गया है, जाली को बैठाते हैं। तो फिलहाल फिल्टर बैठ चुका है और इसको इसके अंदर डालते हैं। ये थोड़ा बड़ा हो गया है ना, इसकी फॉर्म बड़ी हो गई है, तो इसलिए थोड़ा दिक्कत कर रहा है। सबकी नजर है, हर चीज राज है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। चलो दिखाते हैं आपको फिल्टर कैसे बैठेगा। तो ये आगे ये निकल रहा है, इसको पीछे की साइड रखते हैं। तो दोस्तों ये फॉर्म है, ये थोड़ी चौड़ी हो गई है, तो इसकी थोड़ी थोड़ी कटिंग करते हैं। तो ये देखो ये बैठ गई है। अब इस जाली को भी फंसाते हैं इसके अंदर। ये देखो कितने आराम से ये बैठ गई, ये इतनी ही जाएगी। फिलहाल इस जाली को भी फंसाते हैं इसके अंदर। ये फंस चुकी है और ये फिल्टर फिट। तो अब लगाते हैं इसका कवर, जो जी। तो दोस्तों ये कवर लग चुका है। फिलहाल अभी थोड़ी देर में जो एक बोल्ट है उसको भी लगाते हैं। ये कवर फिट करते हैं इसमें। ये लग गया। इसमें ये वाला बोल्ट डालते हैं, पर ऑयल में लगा के डालता हूँ। ये पहले खुला नहीं था, काफ़ी दुकान पर जाके खुलवाना पड़ा। तो दोस्तों फाइनली गाड़ी सर्विस कर दी है, यानी फिल्टर था वो साफ़ कर दिया। अगर ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम। तुम रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है।